हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। फिर से आ चुके हैं एक नए धमाकेदार वीडियो के साथ। फ्रेंड्स, बहुत दिन हो गए वीडियो नहीं आ पा रही थी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जो हमारे ड्रिल चक होता है, यानी हम उसको चक भी कह सकते हैं, कटर चक भी कह सकते हैं, जो आपको स्क्रीन पे दिखा रहता है, वो वाला कटर घर पर बनाएंगे। और जो हमने अमेज़न पर रेट देखा तो वो तो फ्रेंड्स बहुत था, तो इसलिए हम घर पर बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और एक अपने दोस्त किसी एक दोस्त को सेंड कर दीजिए, जिससे उसको भी मदद मिल सके। तो फ्रेंड्स, अभी गर्मियाँ बाकी हैं फ्रेंड्स, तो हमारे वीडियो पर, हमारे चैनल पर कूलर जैसे प्रोजेक्ट भी आ सकते हैं। तो जल्दी से आप सब्सक्राइब कर लेना और जल्दी से आज वीडियो की शुरुआत करते हैं। शर्मा एक्सपेरिमेंट। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको ऐसा एक, जो हमारे ये चक के जो अंदर लगता है ब्लेड, जो हमारे लोहे और पीवीसी पाइप को काट सकता है, ये वाला ले सकते हैं आप। और क्योंकि हम ये 775 मोटर पे लगा रहे हैं, तो आप ये वाला ही ले, वो कटर वाला लेंगे तो आपको दिक्कत हो सकती है। वैसे अगर ज़्यादा हाई आरपीएम वाली होगी तो कोई दिक्कत नहीं है। तो फ्रेंड्स, और हमने एक पीवीसी पाइप को शीट बनाकर उसकी एक छोटा सा गोल पीस बना लिया है, जो कि इसके अंदर आसानी से आ रहा है। ज़्यादा छोटा ना हो जाए फ्रेंड्स, इसका ध्यान रखिएगा, वरना ये ढीला हो जाएगा। तो फ्रेंड, इसका ध्यान रखिएगा। और अब इसके बाद हमको 2 पीवीसी के पाइप के टुकड़े लेने हैं, जो कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसे 2 पीवीसी के पाइप के आप गोल भी कर सकते हो। मैंने जैसे थे वैसे बना दिए, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है फ्रेंड्स। आप हाथ में इसके ऊपर एमसील लगा सकते हो, जिससे मजबूत हो सके। और एक आपको छोटा सा स्क्रू चाहिए, और हमारे पास 2 छोटे स्क्रू और उसके बोल्ट हैं छोटे। और ये हमारे पास एक 2 रुपये वाली पेन की जो टुकड़ा बचा हुआ है वो लिया है हमने। और इसके बाद हम इस सबको असेंबल करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को लाइक करें और जल्दी से मैं इसको असेंबल कर देता हूँ।
फ्रेंड्स आप इसका थोड़ा ध्यान रखिए डिसबैलेंस ना हो जाए, क्योंकि हमने इसमें थोड़े डिसबैलेंस हो रहा था इसलिए हमने कागज़ फंसा दिए। अब इसके ऊपर हम फेविक डाल देंगे बाद में और हम इसके ऊपर एमसील लगा देंगे। तो फ्रेंड्स हमारे पास ये हमारे जो हैंड ड्रिल मशीन है, क्योंकि हमारे पास अभी 775 मोटर नहीं आई है तो जल्दी से आ जाएगी और उसके बाद हमारा प्रोजेक्ट कूलर भी आ सकता है। तो फ्रेंड्स आप वीडियो को लाइक करें और मैं जल्दी से इसकी टेस्टिंग दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आपको ये जुगाड़ कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, और आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसी धमाकेदार वीडियो इस चैनल पे मिलती हैं। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।